हे गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल सक्सेस इंजीनियरिंग ऑफिशियल। आज हम सीखेंगे कंप्लीट डक्ट डिज़ाइनिंग एंड ड्राफ्टिंग। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन्हें भी और आपको भी कंप्लीट हमारे वीडियो का जानकारी मिल सके और हमारे वीडियो को पूरा देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारे वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको कंप्लीट वीडियो का नॉलेज समझ में आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप ये देख सकते हैं डिज़ाइन ड्राइंग इस कंप्लीट डक्टिंग डिज़ाइन वेंटिलेशन। जो आज हम देखेंगे कि कंप्लीट डक्ट डिज़ाइनिंग एंड ड्राफ्टिंग कैसे करते हैं। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं ये एक एफसीयू है। एफसीयू बहुत सारे ऑफिस को यहाँ पे सर्व कर रहा है। इसमें हम हर एक ब्रांच में वीएवी लगाए हैं और थर्मोस्टेट से कंट्रोल होता है। सो एवरी सप्लाई टर्मिनल है वीएवी और थर्मोस्टेट से कंट्रोल करते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे ड्रॉ करते हैं, ऐसे डिज़ाइन ड्राइंग कैसे बनाते हैं ऑटोकैड में, HVAC डिज़ाइनिंग एंड ड्राफ्टिंग कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं ये हमारे पास एक सिंपल SLD ड्राइंग है। इसको हमको डिज़ाइन करना है, डक्ट डिज़ाइन, साइजिंग एज वेल एज ड्राफ्टिंग। तो चलिए देखते हैं। आप देख सकते हैं ये टोटल कैपेसिटी 20 टन पैकेज ऐसी मैंने सेलेक्ट किया है 8000 CFM। तो चलिए हम देखते हैं इसकी डक्ट डिज़ाइनिंग कैसे करते हैं और इसकी ड्राफ्टिंग कैसे करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख सकते हैं ये सिंगल लाइन ड्राइंग है और ये पॉली लाइन में क्रिएट किया हुआ है। तो सबसे पहले इसको एक्सप्लोड करेंगे। तो इसको सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली एक्सप्लोड करने के लिए हम इंटर एक्सप्लोड कमांड का शॉर्टकट की है X। तो सिंपली सेलेक्ट करके X एंड इंटर कर देंगे, X टाइप करके इंटर कर देंगे तो एक्सप्लोड हो जाएगा। सिंपली ये सेलेक्ट X इंटर। ऑटोकैड में इंटर स्पेस सेम बटन सेम काम करते हैं। स्पेस बटन एंड इंटर बटन इज सेम। तो सिंपली सेलेक्ट करेंगे, X टाइप करेंगे, सिंपली स्पेस बटन दबाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं एक्सप्लोड हो रहा है। जैसे ये एक्सप्लोड होगा तो इसका लाइन वेट कम हो जाएगा। पूरे लाइन को हम एक्सप्लोड कर लेंगे। कमांड को रिपीट करने के लिए आपको सिंपली सेलेक्ट करके इंटर प्रेस कर देना है। तो सेम कमांड विल रिपीट। तो आप देख सकते हैं मैंने एक्सप्लोड कर लिया है। तो अभी सबसे पहले इसका डिज़ाइनिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे। टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के बाद लीडर लाइन ले लेंगे। यहाँ का डक्ट का साइज हमें चाहिए तो सिंपली एरो लेके ऐसे यहाँ पे टाइप करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको टोटल CFM हो जाएगा 8000। तो आप सिंपली इसको ऐसा टाइप करेंगे। आप देख सकते हैं ये SAD डैश बाई, हमको डक्ट साइज निकालना है 8000 CFM। 8000 CFM। तो इसे सिंपली हम टाइप कर देंगे। साइज को थोड़ा टेक्स्ट साइज को थोड़ा डिक्रीज कर लेते हैं। तो सिंपली टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद प्रॉपर्टी में जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे टेक्स्ट हाइट है 8 इंच। तो हम इसको कर लेते हैं 6 इंच इंटर। देख सकते हैं ये टेक्स्ट ऑलरेडी डिक्रीज हो चुका है टेक्स्ट का साइज।
अभी इसको हम डक्ट का साइज़ भी निकाले, तो सिंपली डक्ट साइजर ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद डक्ट साइजर टूल्स ओपन करने के बाद हम यहाँ पे कंडीशन सेट करेंगे। सबसे पहले 75 डिग्री फ़ारेनहाइट एट 50% RH एंड 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर। सो फ्लो रेट यहाँ पे टाइप करेंगे सिंपली 8000 CFM। देन हेड लॉस इज 0.08। वी आर डिजाइनिंग विथ इक्वल फ्रिक्शन मेथड, तो 0.08। सिंपली यहाँ से यूनिट को चेंज करेंगे और यहाँ पे डक्ट का साइज पुट करेंगे, और हमको और नहीं चेंज करेंगे, सिंपली इंच में पुट करेंगे। तो हम 14 इंच हाइट पुट करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमको 20 इंच पुट करते हैं। 22/40 तो 22 को हम mm में कन्वर्ट कर लेते हैं। 22 इंटू 25 550 डक्ट का साइज आ गया। और विड्थ आपका है 40 इंच। सो 40 इंटू 25 1000/550। सो सिंपली एस्पेक्ट रेशियो चेक करेंगे हम यहाँ पे। 1000 डिवाइडेड बाई 550, सो 1.8 1:4 होना चाहिए। तो दिस ऑलरेडी 1.8 है। तो यू कैन सेलेक्ट दिस साइज। तो 20 इंच ले लेते हैं हम। 20 इंच हाइट ले लेंगे, तो 20 इंच 20 इंटू 25 544। width is coming 44 into 25 1100 divided by 500 2.2. so this duct is acceptable. so 1100 by 500, तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे डक्ट का साइज भी लिख देंगे SCD। पहले विड्थ लिखते हैं, तो 1100 by 500। सिंपली हम क्या करेंगे, ये डक्ट को पहले ऑफसेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे पूरे डक्ट का पहले डिज़ाइन हम कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 1100 500 8000 CFM, और ये रूम का CFM कितना है 1423। सो 8000 में से हम 1423 निकाल देंगे, तो 8000 माइनस 1423 6577। आपको यहाँ पे आ जाएगा 6577। यहाँ पे लीडर ले लेंगे, कॉपी कर लेंगे इसको। $6577 CFM आ गया। अब इसका डक्ट साइज निकाल लेते हैं हम। यहाँ पे सिंपली क्या करेंगे, ये मेन डक्ट है, तो सिंपली यहाँ पे क्या करेंगे 6577 पुट करेंगे। तो आप देख सकते हैं 20 इंच बाई 38 इंच डक्ट का साइज आ गया। इसको कन्वर्ट कर लेते हैं हम mm में। सो सिंपली 38 इंटू 25, सो 950 500 बाई 950। सो सिंपली विड्थ को हम डिक्रीज करेंगे, तो 950 यहाँ पे आ गया 950 बाई 500। नेक्स्ट यहाँ पे आएंगे, अभी सिंपली इसको कॉपी करेंगे यहाँ से।
कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे आ जाएंगे ये ब्रांच पे, तो आप देख सकते हैं 6577 में से आपको ये दो ब्रांच के लिए आपका 1881 निकल गया। तो यहाँ से सिंपली माइनस करेंगे हम 6577 माइनस 1881 4696, देख सकते हैं यहाँ पे आ जाएगा 4696 के लिए डक्ट साइज निकाल लेते हैं। यहाँ पे सिंपली जाएंगे, सिंपली यहाँ पे एयर फ्लो टाइप करेंगे 4696, तो हम यहाँ पे देख सकते हैं आप, हम डक्ट साइज आ गया 20/30। हम ऑलवेज इवन नंबर लेते हैं, तो 29 इंच विड्थ आ रहा है, तो हम उसको ऑलवेज टेकिंग हायर साइड, तो हायर साइड में जाएंगे तो आप 30 इंच ले सकते हैं, 30 इंच/20 इंच। यहाँ से 30 इंच को mm में कन्वर्ट कर लीजिए, 30 इंटू 25 750, तो यहाँ पे सिंपली 750/500। अभी हम यहाँ आ जाएंगे, यहाँ पे ये टेक्स्ट को हम थोड़ा मूव कर लेते हैं इधर। अभी हम आ जाते हैं यहाँ पे टेक्स्ट को कॉपी करेंगे, नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं 4696 में से ये ब्रांच में आपको 2337 जा रहा है। तो सिंपली इसको सब्सट्रैक्ट कर लेंगे, 4696 माइनस 2359 ये ब्रांच में जाएगा। तो यहाँ पे 2359 के लिए डक्ट साइज निकाल लेंगे हम। यहाँ पे सिंपली टाइप करेंगे 2359 डक्ट साइज। आप देख सकते हैं ये विड्थ कम आ गया, हाइट ज़्यादा आएगा, तो सिंपली हम इसको विड्थ को डिक्रीज कर लेते हैं 18/18। ये डक्ट साइज आपका आ गया 18/18, 18 इंच इंटू 25 mm में कन्वर्ट करें, 450/450, 450/450। अभी हम ब्रांच डिज़ाइन कर लेते हैं। तो ब्रांच डिज़ाइन करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे ये 2337 CFM है। सिंपली यहाँ पे क्या करेंगे हम 2337 टाइप करेंगे, 2337। ब्रांच एक्चुअली हम 500 CFM पे डिज़ाइन करते हैं, तो यहाँ पे सिंपली 500 टाइप करेंगे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको हाइट है 500, तो आप इसको देख सकते हैं, आप सिंपली इसका यूनिट चेंज कर लीजिए, यस। देन 450, तो आपको मिनिमम रखना है 1 इंच लेस, तो आप रख सकते हैं यहाँ 400। तो 1250 आप देख सकते हैं इसका विड्थ आएगा 1250 एंड हाइट इज 400। लीडर लाइन ले लेंगे यहाँ पे और इसको कॉपी कर लेंगे हम, ये टेक्स्ट को कॉपी करके यहाँ पे पुट कर देंगे
और आप देख सकते हैं यहाँ पे CFM 2337 2337 के लिए डक्ट साइज आप देख सकते हैं 400 बाई 1250। तो यहाँ पे 1250 400 1250 400। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे 400 है तो इसका हाइट हम कर देंगे 300। तो 2337 डिवाइडेड बाई 2 2337 डिवाइडेड बाई 2 1168 के लिए आप निकालेंगे। यहाँ पे सिंपली यूनिट को चेंज कर देते हैं 1168 500 फीट पर मिनट। तो आप यहाँ पे रखना है 14 इंच 14 बाई 26। सो 26 इंटू 25 650 बाई 1400 हाउ 1400 को हम में कन्वर्ट कर लेंगे तो 350 ये हो जाएगा आपका 600 बाई 350। ये डक्ट का साइज आपका हो जाएगा। यहाँ से कॉपी कर लेते हैं ये टेक्स्ट, कॉपी करने के बाद यहाँ पे पुट कर देते हैं। $600 by 350 2337 divided by 2 1168 CFM। सिंपली हम यहाँ पे जाएंगे तो ये डक्ट को भी हम डिज़ाइन कर लेते हैं। ये डक्ट का साइज भी हम निकाल लेते हैं यहाँ से। सिंपली लीडर लाइन ले लेते हैं यहाँ, इसको कॉपी करेंगे, टेक्स्ट को यहाँ पे लाएंगे। ये आप देख सकते हैं ये रूम के लिए आपका टोटल CFM में 1423। डबल क्लिक करेंगे 1423 CFM 1423 के लिए डक्ट साइज क्या हो 1423 तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको 500 है। आप 16 इंच ले सकते हैं यहाँ पे हाइट 16 इंच में 28 इंच 16 बाई 28 को mm में कन्वर्ट कर लेंगे 28 इंटू 25 700 बाई 400। 700 बाई 400। ये डक्ट को भी डिजाइन कर लेते हैं। इस रूम के लिए CFM 1881 है तो यहाँ पे सिंपली CFM पहले टाइप करेंगे 1881। इसके डक्ट साइज निकालेंगे, यहाँ पे सिंपली टाइप करेंगे 1881 16 बाई 38। सो 38 इंच के लिए आप देख सकते हैं इनको 25
mm में कन्वर्ट करना तो 950, 400/950। वही आप देख सकते हैं मैंने इस पूरे डक्ट का डिज़ाइन कर चुका है ऑलरेडी। तो अभी हम ड्राफ्टिंग स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं इसका विड्थ है 1100, तो सिंपली आप ऑफसेट कर देंगे 1100 डिवाइडेड बाई 2, ऑफसेट 1100 को इंच में कन्वर्ट कर लेते हैं। 1100 डिवाइडेड बाई 2, 550। 1100 डिवाइडेड बाई 25, 44 इंच। फिर आप ऑफसेट कमांड यूज करेंगे 44 इंच, 22 इंच each साइड। बीच के लाइन सिंपली डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद इसको ट्रिम कर लेंगे। इसको क्या करेंगे हम 700 डिवाइडेड बाई 2, 350 को इंच में कन्वर्ट करेंगे। डिवाइडेड बाई 25, 14 इंच। ऑफसेट कर लेंगे यहाँ से 14 इंच साइड। यहाँ पे एक रिड्यूसर आ जाएगा। इसको करंट लेयर में कर लेते हैं। सिंपली रिड्यूसर को ड्रॉ करने के लिए सिंपली यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे। लाइन ड्रॉ करने के बाद इसको मूव कर लेंगे एटलीस्ट मिनिमम 100 mm, दैट मीन्स 4 इंच। ऑफसेट 650 चाहिए। ऑफसेट 600 डिवाइडेड बाई 25, 24 इंच। ऑफसेट इज 24। लाइन ड्रॉ करेंगे। ये डक का साइज है 750, सो 750 ट्रिम करेंगे लाइन को पहले। आप देख सकते हैं ये 750 को हम डिवाइड कर लेते हैं 2 पार्ट में। 750 डिवाइड बाई 2, इसको डिवाइड कर देते हैं 25 से। कन्वर्ट हो जाएगा इंच में तो 15 इंच। ऑफसेट 15 इंच इच साइड। सिंपली यहाँ पे कॉन्सेंट्रिक रिड्यूसर बना सकते हैं। एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर दीजिए। बीच वाली लाइन को डिलीट कर इरेज कर देते हैं।
अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे 1250, इसको एक्सटेंड कर लेंगे। 1250 डिवाइड बाई 2, 1250 डिवाइडेड बाई 2, 625 divided by 25, so 25 each side, so offset 25 inch each side. ये हो जाएगा 600 by 350। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक रिड्यूसर यूज़ करेंगे। इसको मूव करेंगे 4 इंच, यहाँ से ऑफसेट करेंगे 600, 600, अभी आप यहाँ से क्या करेंगे, 300 डिवाइड बाई 25 डिवाइड बाई 25, 12 इंच का ऑफसेट ले लेते हैं। सो ऑफसेट 12 इंच each side, this side as well as this side। सिंपली यहाँ पे रिड्यूसर को ड्रॉ कर देते हैं, कॉन्सेंट्रिक रिड्यूसर। देख सकते हैं मैंने रिड्यूसर को ड्रॉ कर लिया है। अभी क्या करना है, इसको भी ऑफसेट करना है। इसको फिलेट रेडियस 50, फिलेट रेडियस 4 इंच, रेडियस 4 इंच। देख सकते हैं मैंने ड्रॉ कर लिया है इस डक्ट को। इसको क्या करना, फ्लेक्सिबल चाहिए, तो फ्लेक्सिबल के लिए हम क्या करेंगे, फ्लेक्सिबल बाद में ड्रॉ करेंगे। डक्ट का साइज है 300 बाई 300, इसको थोड़ा मूव करेंगे ये साइड में। डिवाइडेड बाई 25, so 12 इंच, ऑफसेट 12 इंच।
देख सकते हैं मैंने डक्ट को ड्रॉ कर रहा हूँ, तो अभी ऐसे ही पूरे डक्ट को ड्रॉ कर लेंगे। उसके बाद हम इच ब्रांच में एक एक VAV लगाएंगे। VAV को थर्मोस्टेट से कनेक्ट करेंगे और सिंपली इस कंट्रोल इंडिविजुअली। सो हमें उम्मीद है कि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम इसको कंप्लीट करेंगे, कंप्लीट डक्ट डिज़ाइन को कंप्लीट करेंगे। उसके बाद VAV प्लेस करेंगे। VAV प्लेस करने के बाद थर्मोस्टेट लगाएंगे रूम में, उसको कनेक्ट करके दिखाएंगे। उसके बाद हम इसको डक्ट का इंसुलेशन करेंगे, वॉल ओपनिंग और रिटर्न डक्ट को भी क्रिएट करेंगे। तो हमारी अगली वीडियो को देखना मत भूलिएगा और प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।